हेलो दोस्तों, मैं अरविंद आप लोगों का स्वागत करता हूं अपने चैनल ट्रिकी दुनिया अरविंद में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं करने जा रहा हूं बोट स्टोन 1000 यानी 1000 का अनबॉक्सिंग। साथ साथ करूंगा इसका साउंड टेस्ट, बेस कैसी है, इसकी आवाज़ क्वालिटी कैसी है, सारा कुछ यहां पर आप लोगों को दिखाऊंगा। दोस्तों आप लोगों ने अगर अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको यूज़ करने हैं हेडफोन्स ताकि आप लोगों को इसकी साउंड क्लियरिटी जो है वो अच्छे से पता चले। यहाँ मैं कर दे रहा हूँ इसकी अनबॉक्सिंग। दोस्तों बस चैनल पर भरमार कर दीजिए सब्सक्राइबर्स की और इस वीडियो पे भरमार कर दीजिए लाइक की। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है मेरे बोट के स्पीकर्स और यहाँ है बोट पार्टी और ये है मेरा सारा कुछ यहाँ पर आप लोगों के सामने। तो यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर IPv5 की प्रोटेक्शन दी गई है, स्प्लैश प्रूफ है, हल्का फुल्का, ज्यादा नहीं। पानी में लेके मत घुसिएगा इसको वरना नुकसान में हो जाएंगे आप लोग। तो वही चीजें आगे, वही चीजें पीछे। और पीछे की तरफ आप देख सकते हैं इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस, डिटेलिंग और यहाँ पर सारा कुछ देख सकते हैं। यहाँ पर 3000 mAh की बैटरी दी गई हुई है, यानी कि आप लोगों को साउंड आउटपुट यानी जो आप यूज करेंगे इसको कम से कम 7 घंटे के करीब तो नॉर्मली आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। फिलहाल इसकी डिटेल रिव्यू में आप लोगों तक लाऊंगा। ये है अनबॉक्सिंग और साउंड टेस्ट। मेन जो चीजें क्या क्या और फीचर्स हैं वो बाद में बताता रहूंगा मैं दूसरी वीडियोस में। तो मेन चीजें आप लोगों को जो मुझे बतानी वो यहाँ पर है साउंड टेस्ट के साथ अनबॉक्सिंग। तो फटाफट से दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग करता हूँ। अगर आप लोग ने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों सब्सक्राइबर ताकि मिलते रहें। काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है इन चीज़ों पे, वीडियोस बनाने पे। तो आप लोगों से इतना उम्मीद तो कर ही सकता हूँ दोस्तों कि शेयर आप लोगों से सब्सक्राइबर्स वगैरह जरूर मिलेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं ये है मेरे स्पीकर। इसको फटाफट से नीचे की तरफ कर देते हैं, रख देते हैं। और यहाँ देख सकते हैं सिर्फ क्या क्या चीजें। फिलहाल इसको रखता हूँ मैं नीचे। और इस बॉक्स में देख सकते हैं ये मेरी यूजर मैनुअल्स वगैरह, इसको रखते हैं साइड में। ये वारंटी कार्ड, इसको रखते हैं साइड में। और हमेशा की तरह वही पिद्दी पिद्दी सी चीजें डब्बे को रखते हैं साइड में। ये है मेरी ऑक्स केबल, छोटी सी नन्ही सी प्यारी सी मुन्नी सी ऑक्स केबल। तो ज्यादा बड़ी नहीं है, फिलहाल खोल के दिखा देता हूँ आप लोगों को। कोई डाउट रहना नहीं चाहिए एक्चुअली मन में। हर स्पीकर के साथ ऐसी पिद्दी सी डाटा ऑक्स केबल ही देखने को मिलती है, कुछ इससे भी छोटी देते हैं लेकिन इसका साइज भी ठीक ठाक है। अगर मेरे हाथ के साथ अपने कंपेयर करता हूँ तो देख सकते हैं ये इतनी बड़ी है। ठीक है, फिलहाल यार थोड़ी और ज्यादा लंबी होनी चाहिए ऑक्स केबल्स, और ये जो चार्जिंग केबल्स होती है थोड़ा लंबी होनी चाहिए ताकि यार हम लोगों को मोबाइल कनेक्ट कराने में या इसको चार्जिंग में लगाने पे आसानी रहे। अब चार्जर के साथ इतनी ऊंचे में कौन लटका के रखेगा या उसके साथ मोबाइल को। तो ये भी वही पिद्दी सी केबल देख सकते हैं, इतना ही है, बोट स्टोन 1500 की तरह ही। तो फटाफट से इसको रखते हैं साइड में। अब चलते हैं सीधे अपने प्रोडक्ट की तरफ जिसकी मुझे साउंड आउटपुट आप लोगों को सुनानी है। तो दोस्तों ये बहुत ही हल्का है, जैसे लग रहा है जैसे किलो में नहीं है ग्राम्स में होगा। तो ये सब साइड में करते हैं दोस्तों। यहाँ देख सकते हैं थोड़ा इसका डिजाइन भी अलग सा है। ये ग्रिपिंग यानी हैंडलिंग के लिए काफी लाइट वेटेड है यार, सबसे बढ़िया चीज है। और ये हैवी नहीं है ज्यादा स्पीकर, ना ही ज्यादा अच्छा इसमें, मतलब बहुत ज्यादा हाई क्वालिटी का साउंड आउटपुट नहीं है, लेकिन काफी हद तक कमाल देखने को मिलेगा। मैं यहाँ पर सारी कुछ आप लोगों को डिटेलिंग बताता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इसके कुछ बटन्स वगैरह दिए हुए हैं जो कि ये सारे हैं। फिलहाल आप लोग देखते रहिए, मैं बढ़ाता हूँ इसको, करता हूँ पावर ऑन सबसे पहले। अब ये यहाँ थोड़ा सा यार अजीब सा बनाया है, प्लास्टिक बॉडी है सारी, छोटे छोटे स्पीकर लगे हुए हैं, इसमें बोट की ब्रांडिंग हो रखी है। ठीक है जो भी है। और पीछे रेडिएटर के लिए बना रखी है जगह, और यहाँ पर DC 5 वोल्ट यानी कि आपको चार्जिंग के लिए यहीं पर दिया गया है पीछे की तरफ। ओके निकल जा भाई। तो देख सकते हैं दोस्तों ये है मेरा चार्जिंग पोर्ट और ये है ऑक्स केबल। ठीक है, नो मेमोरी कार्ड, नो अदर कार्ड्स, यानी इसमें पेन ड्राइव और वगैरह वगैरह नहीं लगा सकते। ऑक्स केबल लगाओ और यूज करो इसको, पेन ड्राइव यूज कर सकते हैं। तो मैं इसको रखता हूँ नीचे और कनेक्ट कराता हूँ इसको ब्लूटूथ के साथ और देखते हैं इसकी साउंड आउटपुट कैसी है। तो यहाँ दोस्तों देख सकते हैं ये है मेरा बोट स्टोन 1000। इसको मैं कनेक्ट करा देता हूँ फटाफट से पेयर। ओके
ये हो गया मेरा कनेक्ट, करते हैं डन। अब सीधे करते हैं यहाँ पर साउंड प्ले। पहले नॉर्मल सॉन्ग,
तो दोस्तों आप लोगों को इसकी साउंड आउटपुट कैसी लगी है प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप कीजिएगा। और आप लोगों का कोई सुझाव है या कुछ और जानना चाहते हैं इसके बारे में तो पूछ सकते हैं। सारे के सारे यहाँ पर कई सारे स्पीकर्स मैंने बुक कराए थे तो सारे मेरे पास आ चुके हैं। सबकी रिव्यू वीडियो आप लोगों तक आ जाएगी धीरे धीरे। और यहाँ पर मजे आ गए हैं दोस्तों, फिलहाल इसको सुन के काफी हद तक अच्छा लगा है। मतलब जिस हिसाब से इसका कहा जाता है उस हिसाब से साउंड आउटपुट तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा है। इंडोर आउटडोर कंपैरिजन वीडियो सारी आने वाली है आप लोगों के लिए दोस्तों। तो अगर आप लोगों ने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। कोई क्वेरी है कमेंट बॉक्स में टाइप कीजिएगा और कौन सी वीडियो इस स्पीकर के साथ आप चाहते हैं वो भी टाइप कर दीजिएगा। मैं कोशिश करूंगा अगर मेरे पास अवेलेबल है तो मैं जल्द से जल्द ले आऊं, अगर अवेलेबल नहीं है तो परचेज करके लाने की कोशिश करूंगा उसको जितनी जल्दी हो सके। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों ने अभी भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। कमाल की साउंड आउटपुट दी है इसने मुझे, मजे ही आ गए हैं दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही है। हैव ए नाइस डे।